तो आज मैं लेके आऊँगा आपके लिए चार्जर। तो अगर शुरू से एंड तक की वीडियो में बने रहे, आपको 0 रुपये में कुछ तो जुगाड़ बताने नहीं, मैं नहीं मानता। जोर जोर से बोल के लोगों को स्कीमें बता दे। वाला चार्जर का। तो इस वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। रोल द इंट्रो। तो गाइज हमारे डेली लाइफ में यहाँ पे आप देखो कि यहाँ पे कट चला जाता है। तो वो बाकी के लोग क्या करते हैं, तो बाकी के लोग यहाँ पे गम गम ऐसा डालते। तो गाइस ये गलत बात है, गम भी नहीं डालते गाइस। और बाकी के लोग यहाँ पे तार से कुछ भी कर देते, पर यहाँ पे खतरनाक साबित हो सकता है। तो इसके लिए ये फेंक देने का। और फिर मैं आपको अच्छा जुगाड़ बताने वाला हूँ। तो फिर क्या बात है? आप मार्केट में जाइए और 5 रुपये का पेन का आता है वो, और उसके संग में आपको ये आता है। तो इसको शॉर्पनर कर कुछ कुछ ऐसा ऐसा आपको बना लेना है। और फिर बाद में इसको ऐसा डाल देना है। देखो इस तरीके से कुछ आपको लगा देना है। तो फिर इसको मैं बोर्ड में ला के दिखाऊंगा। ये कभी मतलब कि झुकेगा नहीं है। झूठ बोल रहा है। आप देख सकते हो ये है हमारा जुगाड़। तो फिर इसको हम लोगों ने यहाँ पे चालू किया। तो फिर यहाँ पे देख सकते हो कि यहाँ पे ये ज़्यादा बैंड नहीं हो रहा। तो फिर ये ऐसा है, मतलब कि ये जुगाड़ वर्क करता है। इस वीडियो को लाइक कीजिए।